हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल कृष्णवेटी ब्लॉग्स। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब जगन्नाथ जी की कृपा से सब अच्छे होंगे। एक्चुअली आप लोगों में बोला था ना कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, जो आगे ब्लॉग आने वाला है एकदम ज़बरदस्त आने वाला है। क्योंकि फ़िलहाल अभी मैं जा रहा हूँ अहमदाबाद। ठीक है, मेरा प्लानिंग पहले से हो चुका था लेकिन टिकट नहीं मिल रहा था, तो तत्काल मैंने टिकट अभी कर चुका है मैंने। अभी मैं रात को 8:30 बजे ट्रेन है। ठीक है, क्यों जा रहा हूँ आपको वीडियो में पहले आगे बताऊँगा, लेकिन फ़िलहाल अभी जाने का वीडियो आप लोग एंजॉय कीजिए। ठीक है, मेरे साथ अभी है इधर लिपू भाई। ये मैं प्लस के पास में आया था, रुका हुआ था इनके पास। 8:30 बजे ट्रेन है, मैं निकल जाऊंगा। ठीक है, तो फिलहाल अभी वीडियो पे आप लोग बने रहिए, पूरा वीडियो देखना। ठीक है, वीडियो में पूरा ट्रेन का जो सेकंड एसी टिकट मैंने कर दिया है, क्योंकि तो स्लीपर वगैरह टिकट तो मिला नहीं। ऊपर से मेरा जो बैग है, इतना सारा बैग लेके जाने वाला हूँ मैं, तो सेकेंड एसी सही रहेगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, पूरा वीडियो देखो। वीडियो में आगे मैं आपको पूरा वीडियो दिखा देता हूँ, क्या क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, पूरा देखना। ठीक है, तो फिलहाल अभी वीडियो पे बने रहो। चलो फिर आगे देखते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने बोला था कि हम लोग जाने वाले हैं ट्रेन पे, लेकिन उससे पहले मैं सोचा कि हमारा थोड़ा सा यूट्यूबर लोग हैं, उनसे थोड़ा सा मीटअप हो जाए। ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा आगे इधर घूमने के लिए अभी हम हैं। इधर धौलीगिरी करके जगह है भुवनेश्वर में, आप लोगों को पता होगा। ठीक है, इधर क्या है थोड़ा सा ये कलिंग का जो राजा थे, उनसे अशोक सम्राट जो थे, दोनों के बीच में हो गया था, वार हो गया था। तो इसी की वजह से इधर का जो ये जगह है उसी के लिए फेमस है। ठीक है, अभी हम लोग है इधर दया नदी के पास, आप लोग देखो। ठीक है, पीछे दया नदी है। ठीक है, ये वाला जो नदी है पूरा एकदम हो गया था, खून से रेड हो गया था। ठीक है, पूरा लाल लाल हो गया था। इसी के पास इधर और एक इधर का हिस्ट्री है। क्या है आप लोग इधर बौद्ध धर्म जो है उससे और हिंदू धर्म का कॉम्बिनेशन आपको देखने मिलेगा इधर। क्योंकि इधर इधर जो बुद्ध देव थे ना, उनका जो मूर्तियां वगैरह है उससे वो भी है, उसके साथ आपको जो शिव जी का मंदिर भी है। ठीक है, दोनों एक साथ है, तो आप लोग ये भी देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, आप लोग मैं पूरा दिखा दूंगा शॉर्ट पे, वीडियो पे बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है ना तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो अभी चलो देखते हैं। I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. तो दोस्तों देखो, ये वाला जो है ये बुद्ध देव का जो शांति का स्तूप है, उधर है बुद्ध धर्म का। उधर देखो शिव मंदिर, आपको दिखा देता हूँ, रुको। देखो वो वाला ये है शिव मंदिर, ये है बुद्ध देव का, बुद्ध धर्म वाले, वो हिंदू धर्म वाले, एक साथ कॉम्बिनेशन है। ठीक है तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने बोला था धौलीगिरी आने के लिए, देखो ये वाला है धौलीगिरी। ठीक है, ऊपर है बुद्ध देव का जो शांति स्तूप है वो ऊपर है। ठीक है, लेकिन अभी वो सोच रहे ऊपर जाएंगे ना, जाके अभी हो गया है शाम के 6। ठीक है, 6 बज गया है, मेरा ट्रेन 8:30 बजे है। अगर ऊपर जाके ब्लॉग बनाऊंगा तो सारा जो टाइम उधर चला जाएगा। मेरे को इधर से मेरे को जाना है वापस से खंडगिरी, उधर से मेरे को सिटी बस से जाना है ट्रेन में। ठीक है, तो लेट हो जाएगा। तो मैं क्या सोच रहा हूँ कि आपको इधर से शॉर्ट से दिखा दूँगा, नहीं जाएंगे ज़्यादा वीडियो में, आपको बाद में कभी दिखा देंगे। ठीक है, तो देखो जो जितना यहाँ से हो सकता है आपको शॉर्ट बेस भिजवा दूंगा। इधर आपको देखिए, जैसे कि अभी जो आश्रम था, You better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the sword, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it.
Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise, the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. फिलहाल सो रहा हूँ, मेरे को आ रहा है नींद। स्टेशन पे ही सो गया भाई, स्टेशन पे ही सो गया है मैंने। पता नहीं मेरी ट्रेन कब तक आने वाला है। अभी तो फिर अभी मैं देख रहा था वायरिस में ट्रेन ओपन करके तो दिखा रहा है भाई 10:30 बजे ट्रेन लगेगा इधर स्टेशन में। इधर से वापस से जाना है मेरे को, अब पता नहीं भाई कब तक पहुँचेगा। ठीक है, देखते हैं वो ट्रेन कितने बजे आता है, तब तक आप देखो, वीडियो बने रहो। ठीक है, चलो फिर जब ट्रेन आता है तो मिलता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि देख पा रहे हैं मैं अभी हूँ स्टेशन पे। ठीक है, मेरा जो ट्रेन था वो था शाम को 8:40 को मेरा ट्रेन था, लेकिन ट्रेन 5 घंटा लेट आया है। अभी बज रहा है रात के 12:30। तो अभी मैं निकल रहा हूँ भुवनेश्वर से। ठीक है, 5 घंटा लेट। मैं एकदम इधर से बैठ के भाई बोर हो गया था। लास्ट में मेरे को आखिर में मिला इधर के चार्ज भी मेरा ख़त्म हो गया था, 5% था चार्ज। बाद में मेरे को इधर चार्जिंग का एक कोड मिला। ठीक है, इधर देखो, इधर मैं चार्ज लगाया था। अभी मेरा चार्ज जो है हो गया है 20%। बाकी का ट्रेन में बिठा दूंगा, मैं चार्ज में लगा दूंगा। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल अभी चलते हैं। अभी तो लगे मेरे को भूख लगा है, लेकिन ट्रेन में कुछ मिलेगा नहीं। अपने पास जो चिप्स वगैरह है वो सब लेके रखा है मैंने, वही सब खा के रात गुजारे हैं। कल सुबह देखें कुछ खाने पीना अगर होता है तो सही है। तो फिलहाल अभी चलो फिर ट्रेन पे चलते हैं। ठीक है, ट्रेन तो अभी आने वाला है, मतलब अभी पूरी से निकला हो, रात को 12 बजे 12:10-15 बजे पूरी से निकला, तो अनाउंस हो गया यही वाला है। ठीक है, ठीक है, तो फिलहाल अभी चलते हैं, ट्रेन में मिलता हूँ आपको। ठीक है, चलो।
ये सब दिया हुआ है, खाली सोना बाकी है बस। ठीक है, So